Okay, so a very good evening to all of you. We will start today with a new topic that is related to farm mechanization. As many of you have messaged me regarding that, you are not in a position to comprehend this topic because this seems to be a very lengthy topic for you, right? So in this regard only, I have conducted this session so that I can tell you about the different points, different aspects, what are all the important things that you need to focus upon for this topic, right? In farm mechanization, though there are many facts, figures, data, but the questions what appear in the examination, they are not means from the every sector. There are some fixed specific sector from where they are asking questions. So I will discuss those areas from where you need to focus upon, right? So aaj ka chaliye hum session start karte hain related to our farm mechanization. So what things you need to remember, I will tell one by one, right? तो जब हम स्टार्ट करते हैं तो द सिलेबस इज इन फ्रंट ऑफ यू व्हाट द थिंग्स यू नीड टू रेफर एज पर द सिलेबस गिवन बाय द नबार्ड दे हैव गिवन सी यू कैन सी अगेन सिक्वेंशियली दे हैव गिवन ईच एंड एवरीथिंग ओवर हियर दे आर आस्किंग आउट फर्स्ट दे आर आस्किंग आउट सोर्सेज व्हाट आर द डिफरेंट सोर्सेज ऑफ फार्म पावर राइट आफ्टर सोर्सेज दे आर टॉकिंग अबाउट डिफरेंट व्हाट फार्म इंजीनियरिंग इंप्लीमेंट्स फार्म इंजीनियरिंग दे आर टॉकिंग अबाउट फार्म इंजीनियरिंग वंस इट इज डन After means post harvest and all everything is done, they are talking about agro processing. When agro processing is done, then they are talking about what storage. And apart from that, some of the topics are already there, like watershed management. We have already discussed this topic earlier in the previous chapter. So there is no need to cover this topic again. That is watershed management, as we have done. I think in the first master notes only we have covered this. Farm points, just one or two points are there that you need to remember. That will be sufficient. And so, in this sequence, you have to learn and understand. So, the basic thing is where the difficulty comes, that is related to farm implements. Okay, farm implements are many. And how to remember them? That is important. And what things to remember about them? That is more important. That is where the question is asked. Right? So, let's move on. So ये रहा आपका सामने नोट्स है तो व्हाट द फर्स्ट थिंग इज कमिंग इन फ्रंट ऑफ यू इज द सम इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स व्हेनेवर वी स्टडी फार्म पावर द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग इज दैट व्हाट द गवर्नमेंट इज टॉकिंग अबाउट राइट इन द रिस्पेक्ट ऑफ फार्म पावर सो जो पहला हमने डॉक्यूमेंट लिया है गवर्नमेंट के व्यूज जानने के लिए व्हाट इट इज टॉकिंग अबाउट फार्म पावर इट इज फ्रॉम योर इकोनॉमिक सर्वे 2021 राइट तो इसमें जो व्यू आपको मिलेगा दिस इकोनॉमिक सर्वे टिपिकली टॉक्स अबाउट CRM दैट इज क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट के बारे में बात करी गई है बिकॉज ऑफ दैट पॉल्यूशन इफेक्ट इन द दिल्ली एंड द सराउंडिंग एरियाज तो यहाँ पे जो आपको टेक अवे लेना है कि यहाँ पे कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कैसे फ्रेम हो सकते हैं तो CRM से एक तो पहला है कि किन एरियाज में CRM को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है ये तो बहुत ईजी आप लगा सकते हो like Delhi and its near about area like eastern UP right you can take some of the areas of Punjab Haryana ye sari areas mein CRM kar rahe plus how the government is promoting this in situ CRM right ki kaise hum isko jo crop residue ko kaise manage kare so first thing they are talking about in this is that first is that to provide the machinery so that with the use of machinery they will remove the stubbles whatever are left behind in the field the second point they are talking about the awareness creation that is related to agriculture extension theek hai agriculture extension ke bare mein next point they are talking about through field demonstration you can link this topic with the agricultural extension topic also the third point they are talking about the replacement of long duration variety of crops and the fourth point they are talking about the crop diversification So totally they have given four measures how you can go for this in situ crop residue management. In charo ko options mein de diya ja sakta hai. Which of the following is not a method for in situ crop residue management? Machinery supply, extension, long duration crop and crop diversification. In charo points ke hum yahan pe baat kari gayi hai. To is tarah se aapko yahan pe thoda sa dhyan deke dekhna hai ki objective point of view se kaise aap in cheezon ko padhoge taki aap answer kar sakte ho. नेक्स्ट हम आते हैं एडिशन 2019-20 में यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं आपको फोकस करना है दिस परसेंटेज ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन मेनी वेयर यू विल फाइंड 40 टू 45% तो दोनों राइट है तो ये आपको याद रखना है यहाँ पे 7 एंड
2018 की जब हम बात करते हैं तो वर्ल्ड बैंक एस्टिमेट्स के बारे में यहाँ पे बात करी गई है, जहां पे कि उन्होंने बताया कि धीरे धीरे क्या हो रहा है कि हमारे जो लेबर्स है वो कम होते जा रहे हैं। तो लेबर्स कम हो रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं से तो प्रोडक्शन बढ़ाना है, राइट? तो इसलिए फार्म मैकेनाइजेशन को फ्यूचर में लाने के लिए बहुत ज्यादा जरूरत है। तो ये तीनों एडिशंस के बारे में डिफरेंट एस्पेक्ट्स है जो गवर्नमेंट अपने व्यूज रखे हैं रिलेटेड टू फार्म मैकेनाइजेशन। इसको आपको थोड़ा बहुत जानना है ताकि आप डिस्क्रिप्टिव में अगर कुछ आता है फार्म मैकेनाइजेशन से रिलेटेड तो इन पॉइंट्स को आप वहां पे यूज कर सकते हो। अब हम आते हैं फ्यूचर टारगेट। यहां से देखिए ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है अभी क्या डेटा अवेलेबल है और फ्यूचर में आपको कहां तक जाना है। तो लेटेस्ट डेटा मान लो ये है अवेलेबल आपके पास 2.02 किलोवाट पर हेक्टेयर एंड यू वांट टू गो कहां आपको जाना है 4 किलोवाट पर हेक्टेयर बाय 2030। तो बस आपको ये डेटा यहां पे बिल्कुल याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट, ये बिल्कुल मिस मत करना, ये पूछा जा सकता है एग्जामिनेशन में। 4 किलोवाट पर आवर आपका फ्यूचर टारगेट है। नेक्स्ट दिस डेटा इज अगेन इंपॉर्टेंट, ऑल द रिपोर्ट्स नबार्ड रिपोर्ट क्या फार्म मैकेनाइजेशन में पढ़ो वहां भी इन डेटा का मेंशन है, आप इकोनॉमिक सर्वे पढ़ो वहां भी इन डेटा को मेंशन किया गया है। तो इन डेटा को आप इंपॉर्टेंटली याद रख सकते हैं कि कहां हम कितने परसेंटेज सेव कर सकते हैं व्हेन यू विल गो फॉर द फार्म मैकेनाइजेशन। तो वन बाय वन यू ट्राई टू रिमेंबर, राइट? 5 से स्टार्ट करो, लाइक 5 to 20%, देन 15 to 20% की बात हो रही है, देन इट इज टॉकिंग अबाउट योर 10 to 15%, देन 15 to 20 एंड लास्टली 20 to 30। तो डिफरेंट एरियाज वहां पे यहाँ पे कोड बना के याद कर लो कि 5 से 10 में क्या सेव हो रहा है, 10 से 15 में आपके पास क्या सेव हो रहा है, 15 से 20% आपके पास क्या सेव हो रहा है एंड लास्टली 20 to 30% दैट इज टाइम एंड लेबर। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट व्हाट यू नीड टू रिमेंबर फर्टिलाइजर एंड सीड्स आपके कितने सेव हो रहे हैं ड्यू टू फार्म मैकेनाइजेशन, इन परसेंट को आप थोड़ा सा देख लेना बिकॉज नाबार्ड के जो फार्म मैकेनाइजेशन वाला जो रिपोर्ट है उसमें भी इसको मेंशन किया गया। नाउ कमिंग ऑन टू दिस डिग्री ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन एंड लेवल ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन, राइट? इसमें बहुत कंफ्यूजन है बहुत लोगों को फार्म मैकेनाइजेशन। तो व्हेन वी टॉक अबाउट द डिग्री ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू कल्टीवेबल एरिया। व्हाई? बिकॉज हम डिग्री ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन में क्या देखते हैं कि मान लो आपके पास 1 किलोवाट पावर अवेलेबल है, ठीक है, और लैंड एरिया बढ़ाते चले जाओ, 1 हेक्टेयर है देन 2 हेक्टेयर है, तो जैसे जैसे लैंड बढ़ेगा क्या होगा, ये आपका डिग्री कम होते चला जाएगा। दैट्स वाई दिस टू थिंग्स आर नॉट प्रोपोर्शनल, दे आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल। बट हम लेवल ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन की बात करें, जितना आपका पावर बढ़ते चला जाएगा आपके ऑपरेशंस जो है उतने ज्यादा आप कवर कर पाओगे। तो लेवल ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन इज डिफरेंट थिंग एंड डिग्री ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन इज डिफरेंट थिंग। तो दोनों पे क्लियर रहिएगा, लेवल में कि आप डिफरेंट ऑपरेशंस को कितना ज्यादा मैकेनाइज कर रहे हो और डिग्री में एरिया के साथ साथ जो आपका जो अवेलेबल है पावर उससे आप कितना एरिया को कवर कर सकते हो, दैट इज डिग्री ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन। तो दोनों चीजों पे क्लियर रखिएगा, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में आर्टिकल भी आए हुए हैं, यू कैन गो एंड यू कैन रीड अबाउट दिस डिग्री ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन, ठीक है। नाउ कमिंग ऑन टू द सोर्स, इस सोर्स से देखो पहले भी नबार्ड ने क्वेश्चन ऑलरेडी दे हैव आस्क्ड एंड आई थिंक इन फ्यूचर ऑल्सो दे कैन आस्क, ह्यूमन पावर से कितना पावर जनरेट होता है एंड एनिमल पावर से कितना पावर जनरेट होता है, इन दोनों डेटा को आपको याद रखना है। रिलेटेड टू ह्यूमन पावर इट्स जस्ट 0.1 HP एंड फॉर एनिमल इट इज 1 HP, 1 HP पेयर है याद रखिएगा, इफ दे आर आस्किंग फॉर सिंगल देन इट इज 0.5 HP। तो ये दिस क्वेश्चन दे हैव ऑलरेडी आस्क्ड इन द नबार्ड, ए और बी दोनों में ये पूछा जा चुका है, ठीक है, ये क्वेश्चन कि एनिमल से कितना जनरेट होता है पावर, तो आपको याद रखना है पेयर से 1 HP एंड फॉर सिंगल इट इज ऑनली 0.5 HP। नाउ कमिंग ऑन टू द मैकेनिकल पावर, नॉट सो इम्पॉर्टेंट बट याद रखिएगा रेंजेस को, डीजल इंजन का जो रेंज होता है दैट इज 30 to 38% एंड फॉर पेट्रोल इंजन इट्स 25 to 32%, राइट? तो ये सारी चीजें हैं। नाउ कमिंग ऑन टू द टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज, बस यहाँ पे IHP, BHP एंड FHP में क्या रिलेशन है ये देख लेना, ठीक है, बहुत ईजी है, पढ़ोगे एक बार पता चल जाएगा। फ्रिक्शनल में कितना लॉस हो रहा है, तो जितना इंडिकेटिव है और जितना ब्रेक पावर है दोनों को माइनस कर देंगे तो हमें फ्रिक्शनल पावर मिल जाएगा, दैट इज द रिलेशन बिटवीन दिस 3 types ऑफ पावर, ठीक है। नाउ कमिंग ऑन टू द ट्रैक्टर, देखो यहाँ से भी ऑलरेडी नबार्ड हैज आस्क्ड क्वेश्चन, यहाँ से भी नबार्ड ने क्वेश्चन पूछ लिया है। इसमें आपको क्या ध्यान देना है कि ट्रैक्टर्स एंड पावर टिलर्स कब कब इंडिया में इंट्रोड्यूस हुए, ट्रैक्टर्स एंड पावर टिलर्स व्हेन दे वर इंट्रोड्यूस्ड इन इंडिया, आपको ये याद रखना है। दे हैव ऑलरेडी आस्क्ड दिस क्वेश्चन फॉर पावर टिलर,
कि पावर टिलर इंडिया में कब इंट्रोड्यूस किया गया था, तो आप ट्रैक्टर का भी याद रख लेना, साथ ही साथ हो सकता है पावर टिलर का पूछ गया तो ट्रैक्टर कब इंट्रोड्यूस हुए वो याद रख लेना। तो ट्रैक्टर कब इंट्रोड्यूस हुए, यू कैन सी ओवर द ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग वाज स्टार्टेड इन इंडिया विद द फर्स्ट मैन्युफैक्चरर आइकर गुडर्थ के द्वारा 1961 में इंट्रोड्यूस हुआ था, ठीक है। पावर टिलर आई थिंक 1963 में इंट्रोड्यूस हुआ था, आगे जाके आपको ये डेटा मिल जाएगा, तो एक बार गो थ्रू हो लेना, ठीक है। टाइप्स ऑफ ट्रैक्टर में आते हैं, तो कौन से ट्रैक्टर को हम कहाँ यूज करते हैं, ये थोड़ा सा बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, कुछ इसमें याद रखने वाली बात है नहीं। व्हील टाइप है, ठीक है, जनरल पर्पस के लिए हम जो फील्ड्स में यूज करते हैं। क्रॉलर हो गया, जहां पे बहुत ज्यादा मड वगैरह होगा, मडी लैंड होगा, वहां यूज करेंगे। वॉकिंग टाइप इज नेम ऑफ अनदर नेम ऑफ पावर टिलर ऑनली, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, दैट वॉकिंग टाइप ऑफ ट्रैक्टर इज ऑल्सो नोन एज हैंड ट्रैक्टर भी बोलते हैं इसको हम, या फिर पावर टिलर भी बोलते हैं, बस आपको इतना यहाँ पे याद रखना है। सिलेक्शन ऑफ ट्रैक्टर अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, इसको आपको याद रखना है कि कितना पावर आपको कब लेना है। तो यार्ड स्टिक जो दिया गया है 1 HP, जब आप सिंगल क्रॉपिंग यूज कर रहे हैं, और नेक्स्ट है जब आप डबल क्रॉपिंग यूज कर रहे हैं। तो जब वेन यू आर गोइंग फॉर सिंगल क्रॉपिंग पैटर्न, देन 1 HP फॉर एवरी 2 hectare ऑफ लैंड यू हैव टू यूज, एंड 40 hectare का फार्म साइज, स्टैंडर्ड फार्म साइज लेते हैं, वहां पे आपको इतना HP का पावर चाहिए होता है। एंड वेन यू आर गोइंग फॉर मोर देन वन क्रॉप, राइट, तो वहां पे क्या हो जाएगा आपका, वहां पे इरिगेटेड सिस्टम है, तो ऑपरेशन ऑफ ट्रैक्टर इज क्वाइट इजी देन फॉर ड्राई लैंड्स, तो यहाँ पे जस्ट आपको 1.5 hectare की ही जरूरत पड़ेगी। तो इसका जो होगा, इट्स यूनिटरी मेथड नहीं है कि मल्टीप्लाई करके यू विल गेट, बट बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो दिस वेल विल कम अराउंड 32-35 HP फॉर द 40 hectare ऑफ फार्म लैंड। तो ये सारे सिलेक्शन ऑफ ट्रैक्टर है। सॉइल कंडीशन कुछ भी आपको नहीं देखना है, क्लाइमेटिक कंडीशन नो नीड टू गो थ्रू, तो जहां से क्वेश्चन आ सकते हैं मैं बस वहीं पे फोकस कर रहा हूँ, राइट। अब यहाँ पर डेप्थ, तो क्रीडा ने जो डेप्थ दिया, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेप्थ होते हैं वो आप देख लो, डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट क्लासिफिकेशन है, तो मैंने एक स्टैंडर्ड क्लासिफिकेशन ले लिया है एज पर क्रीडा जो है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेप्थ दे हैव गिवन, 5 to 6 centimeter का हम बोलेंगे शैलो ब्लोइंग, 15 to 20 centimeter हम बोलेंगे डीप, मीडियम डीप फ्लोइंग, एंड 25 to 30 centimeter विल कॉल्ड इट एज डीप फ्लोइंग। तो इस क्लासिफिकेशन को याद रखिएगा, और भी बहुत सारे क्लासिफिकेशंस है जिसमें डिफरेंट पैरामीटर्स, डिफरेंट डेप्थ लिया गया, बट हेयर वी आर कंसिडरिंग द क्रीडा क्लासिफिकेशन ऑफ फ्लोइंग, कि कितना सेंटीमीटर डेप्थ होगा तो हम उसे किस तरह का फ्लोइंग बोलेंगे, शैलो या फिर मीडियम या फिर डीप। नाउ हेयर कम्स द पावर टिलर, जो मैं बता रहा था ये क्वेश्चन ऑलरेडी दिया हुआ है कि 1963 में इंट्रोड्यूस हुआ था इंडिया में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसे हैंड ट्रैक्टर भी हम बोलते हैं पावर टिलर को। यहाँ से मेन चीज स्टार्ट हो जाता है आपका, दैट इज इम्प्लीमेंट्स। तो इम्प्लीमेंट में व्हेन यू आर कवरिंग द इम्प्लीमेंट्स, एक बिल्कुल क्लियर आइडिया रखना दिमाग में कि प्राइमरी टिलेज इम्प्लीमेंट्स कौन कौन से हैं, सेकेंडरी टिलेज इम्प्लीमेंट्स कौन कौन से हैं, हॉर्टिकल्चरल इम्प्लीमेंट्स कौन कौन से हैं, बिकॉज दे कैन गिव द क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए प्राइमरी टिलेज इम्प्लीमेंट, वहाँ पे सारे सेकेंडरी रहेंगे, एक प्राइमरी का नाम रहेगा। तो एक ब्रीफ बना लेना कि कौन कौन से इम्प्लीमेंट्स किस एरियाज में बेसिकली यूज होते हैं। कुछ ऐसे भी इम्प्लीमेंट्स हैं, दे आर यूज फॉर बोथ द पर्पज, दैट इज प्राइमरी एंड ऑल्सो फॉर सेकेंडरी। तो वट आई विल सजेस्ट यू पीपल, आप एक चार्ट बना लेना, ऐसे याद रखोगे तो हमेशा यू विल फॉरगेट, बट वट यू कैन डू, एक चार्ट बना लो, इसमें यहाँ पे इम्प्लीमेंट लिख लो, जो भी इम्प्लीमेंट है यू राइट अबाउट द इम्प्लीमेंट, एंड आई एम हेयर फोकसिंग अबाउट जहाँ से वो क्वेश्चन पूछते हैं। फर्स्ट थिंग इज दैट जो प्रीवियस ईयर अपीयर हो चुका है क्वेश्चन, दे हैव आस्क्ड अबाउट कितना पावर चाहिए होता है किस इम्प्लीमेंट को चलाने के लिए। फर्स्ट थिंग, एफिशियंसी का एक चार्ट बना लेना, जिसके जिसके डेटा अवेलेबल है ऑलरेडी मैंने नोट्स में दे दिए, जैसे दिस फ्लो इज यूज फॉर 0.4 hectare पर डे। सेकेंड आप यहाँ पे ये बना लेना एफिशिएंसी से रिलेटेड। थर्ड यूनिट टू क्रिएट इज स्पेसिफिसिटी, कुछ कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जिसके कुछ स्पेसिफिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड फोर्थ पॉइंट इज फॉर व्हाट दे आर यूज्ड, फॉर व्हाट दे आर यूज्ड। अगर आप ये चार्ट बना लेते हो और सारे चीजें को लिख लेते हो, मैं भी करके दे सकता हूँ, बट आई डोंट वॉन्ट टू गिव दैट, अगर मैं दूंगा आप देखोगे तो बार बार भूल जाओगे। इफ यू विल स्टडी वंस देन यू कैन रिमेंबर इट फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। तो इस क्लासिफिकेशन में यहीं से क्वेश्चन आपके पूछेंगे, या तो पावर से पूछेंगे, या तो एफिशिएंसी से पूछेंगे, या कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स होते हैं जो भी अभी डिस्कस कर दूंगा वहां से पूछेंगे, या फिर कहां वो यूज होते हैं इम्प्लीमेंट्स, यहां से वो क्वेश्चन पूछते हैं। यही 5-6 एरियाज है जहां से इम्प्लीमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वी विल डिस्कस 1 by 1 जिसको आपको कहां कहां फोकस करना, आप यहां पे देखना। सबसे पहला प्राइमरी टिलेज इम्प्लीमेंट इज इंडिजिनस फ्लो, जो कि बहुत पहले से यूज होते आ रहा है, ठीक है। इट फॉर्म्स अ वी शेप्ड फरो, वेरी इंपॉर्टेंट,
और कितना डीप होता है, कितना वाइड होता है जनरल, क्योंकि ये ट्रेडिशनल फ्लो है, हम बहुत लंबे टाइम से यूज करते आ रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको जानना है, एक जनरल आइडिया भी होना चाहिए, राइट। टुमारो यू विल बिकम द ऑफिसर, तो आपको पता होना चाहिए कि फार्मर यूज कर रहा है तो कितना उसको लागत लग रहा है, राइट। एवरीथिंग यू शुड नो, रफ आइडिया आपके पास होना चाहिए। तो एक जब हम फ्लो से करते हैं, नॉर्मल फ्लो से फ्लोइंग करते हैं, तो विड्थ जो होता है 15 to 20 centimeters एंड डेप्थ इज अराउंड 12 to 15 centimeters। तो वन स्मॉल स्केल इज देयर, आपने एक छोटा स्केल सब यूज करते होंगे, तो यहाँ से आप रिलेट करके याद रखो कि ये भी 15 centimeters का स्केल होता है, तो इतना ही डीप लगभग जाता है आपका जो होता है इंडिजिनस फ्लो, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। तो इट गोज अराउंड योर 12 to 15 centimeters। तो इसी तरह से जो डेप्थ होता है या फिर पावर यूजेज होता है, राइट, तो आप कोरिलेट कीजिए सारे चीजों का आपके सराउंडिंग से, कि ये चीज ये है तो इसके लिए ये है इस टाइप से, तो यू विल नॉट फॉरगेट। और ऐसे आप रफली याद करोगे 15 centimeters 15 centimeters, देन डेफिनेटली यू विल फॉरगेट दिस इन द एग्जामिनेशन। सो ट्राई टू रिलेट विथ योर सराउंडिंग डिफरेंट थिंग्स, ठीक है, तब आप चीजों को नहीं भूलोगे। तो इसकी एफिशिएंसी को देख लो, बहुत ही कम है क्योंकि ट्रेडिशनल है 0.4 hectare per day, एक दिन में 8 hours लिए जाते हैं। दिस आर द पार्ट्स ऑफ प्लो, तो यहाँ पे थोड़ा सा देख लेना, यहाँ से भी कभी कभी क्वेश्चन आते हैं, बट आई डोंट थिंक वाला शेयर जो है वो पेनिट्रेटिंग पॉइंट होता है, ठीक है, इसको आप देखिएगा। नाउ कमिंग ऑन टू द एमबी प्लो, देखो ये तो नॉर्मल प्लो हो गया, जब प्लो में मोल्ड बोर्ड ऐड कर देते हैं, व्हेन वी आर एडिंग ए मोल्ड बोर्ड इनटू द प्लो, देन दैट प्लो इज नोन एज एमबी प्लो। तो इसका क्या फंक्शन होता है, क्लिप, CLIP, राइट, कटिंग, लिफ्टिंग, इन्वर्टिंग एंड पल्वराइजिंग। तो ऑप्शंस में ऐसे आपको दिए जा सकते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फंक्शन, या विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ फंक्शन ऑफ एमबी प्लो, ठीक है। तो आपको पता है कटिंग है, लिफ्टिंग है, इन्वर्टिंग है एंड पल्वराइजिंग है, तो आप वहां से सेलेक्ट कर सकते हो, पांचवा ऑप्शन अगर ऑड वन आउट होगा तो यू कैन फाइंड इट आउट इजिली। अब यहां से जो बात आती है, यहां से देखो पहले भी क्वेश्चन दे है वास्ट, इसलिए मैंने इसको रेड कलर से मार्क किया हुआ। कैपेसिटी जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, यहां से नहीं पूछेंगे वो, यहां से नहीं पूछेंगे, दे विल नॉट आस्क फ्रॉम हियर, दे विल आस्क फ्रॉम हियर बट वेयर आई हैव मार्क द रेड। कैपेसिटी आपको जरूर याद रखना है एक इंप्लीमेंट का, दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू चार्ट में आप ले लेना एफिशिएंसी या कैपेसिटी, आप कुछ भी बोल लो कि क्या है, एक चार्ट में अगर होगा सारे चीजें मेंशन ना, तब कंफ्यूज नहीं होगा। ऐसे नोट्स में बार बार ऊपर नीचे पढ़ोगे तो यू विल गेट कंफ्यूज, बट व्हेन यू विल गो फॉर अ चार्ट वाइज स्टडी ऑफ डिफरेंट इंप्लीमेंट्स विल नेवर फॉरगेट दैट, राइट। तो एक चार्ट बना के आप जरूर से मेंशन कीजिएगा सारे पॉइंट्स को, एज आई सेड यू, यहां से वो उन्होंने क्वेश्चन पूछा हुआ है, आई कैन रिमेंबर इट क्लियरली, व्हेन आई हैव गिवन द एग्जामिनेशन उस साल भी एक क्वेश्चन आया था एंड आई वाज लाइक व्हाट दे हैव आस्क्ड, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, ठीक है। तो इसीलिए मैंने इसको स्पेसिफिकली रेड पॉइंट से क्लैरिफाई किया है। और एक आप याद रखिए, देखो ये हॉर्स पावर में दिया हुआ है एंड ये किलोवाट में दिया हुआ है, तो जब भी आप एक किसी को याद रखोगे तो ये याद रहेगा, व्हाट इज द कन्वर्जन फैक्टर फ्रॉम हॉर्स पावर टू किलोवाट, एनीबॉडी विल कमेंट, क्या है कन्वर्जन फैक्टर, कन्वर्जन फैक्टर हॉर्स पावर से आपको किलोवाट में जाना है तो किससे मल्टीप्लाई करोगे। यस यस, करण हैज सेड इट राइट, वेरी गुड। तो 0.746 आप याद रखो, दिस पॉइंट 0.746 आपको याद रखना है, एक याद रखो बस, कितना पावर हो रहा है तो ये याद रखे, या तो वो हॉर्स पावर पोर्ट से या किलोवाट में पोर्ट से, यू कैन इजीली टेल इट। तो जो भी डेटा ऑफिशियल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट में अवेलेबल था डेटा, वहीं से क्वेश्चन उन्होंने पूछे भी तो उस साल, आई कैन रिमेम्बर इट क्लियरली, अभी भी मुझे याद है क्योंकि आई कांट आंसर दिस क्वेश्चन दैट टाइम। तो फिर मैंने ऐसे आपको इसीलिए दे दिया है, और जितने भी डेटा थे, कुछ इंप्लीमेंट्स के डेटा नहीं है तो ऑफिशियल साइट में नहीं है तो नहीं है, कहां से लाके दूं मैं डेटा, तो जो भी अवेलेबल थे आई हैव गिवन यू, ठीक है। 30 to 40 जैसे आपने याद कर लिया एमबी फ्लो के लिए, अगर किलोवाट में इफ दे आस्क तो यू कैन इजीली कन्वर्ट बाय मल्टीप्लाइंग इट विद 0.746, ठीक है। नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट, डबल, जस्ट अ मिनट, या डबल डबल मोल्ड एमबी फ्लो, इसके भी देखो एफिशिएंसी के बारे में दिया हुआ है, यहां पे देखो उन्होंने पावर आवर दे दिया है, ठीक है, 0.20 to 0.25 per hour दिया है, तो वन डे में आप 8 hours से मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हो, what will the area covered by this, and power requirement is there is 65, ठीक है, 65 HPA, ठीक है, ये important point है, related to your double MB flow, double mold board flow. Now coming on to the disc flow, यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, this disc angle and tilt angle are very important, what I was saying you, कि स्पेसिफिक पॉइंट्स होते हैं, एवरी इंप्लीमेंट हैज सम स्पेसिफिक पॉइंट, वो आपको याद रखने हैं,
तो डिस्क फ्लो से जो स्पेसिफिक पॉइंट आपको याद रखना है, दैट इज डिस्क एंगल का वर्क क्या होता है, व्हाट डज दिस डिस्क एंगल डू एंड व्हाट इज इट्स रेंज, व्हाट डज दिस टिल्ट एंगल डू एंड व्हाट इज इट्स रेंज, ये आपको यहाँ पे याद रखना है, वेरी क्लियर, ठीक है, ज्यादा कुछ याद नहीं रखना। अब हम आते यहाँ पे डिस्क एंगल के बारे में, डिस्क फ्लो के बारे में, तो वर्किंग डेप्थ यू कैन रिमेम्बर, यहाँ पे वर्किंग डेप्थ इंपॉर्टेंट है कि कितने, क्योंकि डिस्क जब हम यूज करते हैं डिस्क फ्लो, तो दे आस्क मेनी टाइम दिस क्वेश्चन कि डिस्क फ्लो में जब हम यूज करते हैं तो व्हाट डेप्थ इट कट्स, व्हाई यू आर यूजिंग द डिस्क फ्लो, नॉर्मल फ्लो से भी काम चल सकता है, तो उसको नहीं यूज करके हम डिस्क फ्लो इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि इसका डेप्थ ज्यादा होता है एंड इट वर्क्स वेरी वेल इन द हार्ड सॉइल, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है अप टू 300 mm। नाउ कमिंग ऑन टू दी, ये प्राइमरी थे जितने इंप्लीमेंट्स हमने अभी तक देखे, फ्लो हो गया, ठीक है, एमबी फ्लो हो गया या फिर डिस्क फ्लो हो गया। नाउ कमिंग ऑन टू दी सेकेंडरी टिलेज इंप्लीमेंट, एक बेसिक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ बिफोर गोइंग इन टू द सेकेंडरी टिलेज इंप्लीमेंट्स, यू एवरीबडी नो दैट पडलिंग इन राइस, राइट, तो पडलिंग क्या है, इज इट ए प्राइमरी और सेकेंडरी टिलेज, वट टाइप ऑफ कल्टिवेशन एस्पेक्ट इज पडलिंग, इट इज ए प्राइमरी और सेकेंडरी, इस पे क्लासीफाई करोगे आप टिलेज, अक्षय सही सेकेंडरी, शिव सिंह प्राइमरी, सो आई थिंक देर इज अ कंफ्यूजन बिटवीन, अभी तक आपको एक क्लैरिटी नहीं है कि व्हाट डू यू मीन बाय प्राइमरी टिलेज एंड व्हाट डू यू मीन बाय सेकेंडरी टिलेज, अगर अभी तक आपको कंफ्यूजन है तो आई हैव ऑलरेडी गिवन अ सेपरेट मास्टर नोट्स फॉर द टिलेज बिकॉज एवरी ईयर दे आर आस्किंग क्वेश्चन फ्रॉम द टिलेज, टिलेज से वो डेली हर साल क्वेश्चन पूछते हैं, तो प्लीज डाउनलोड दैट नोट्स ऑन टिलेज and try to read about this tillage. तो मैं अभी बता दूं, primary tillage होता है जब आप basic work करते हो, basic work is primary tillage. What is basic work? Means preparation of the ground. When you have harvested one crop and after harvesting whatever the function you are doing, that is primary tillage. तो ये तो नहीं है कि puddling is the first step, what are you doing for sowing the paddy, ये तो नहीं है, पहले आप ground prepare कर लेते हो, right? After that you are doing puddling. तो ये जो है सेकेंडरी है, याद रखना पडलिंग इज अ सेकेंडरी टाइप ऑफ टिलेज, ठीक है, नॉट प्राइमरी, दोज़ हू आर सेइंग प्राइमरी, सचिन मुस्कान, इट्स नॉट प्राइमरी, इट्स सेकेंडरी एस्पेक्ट, ठीक है, पहले आप फील्ड प्रिपेयर कर ले रहे हो, दैट इज प्राइमरी, आफ्टर दैट यू आर डूइंग द पडलिंग वर्क, सो पडलिंग इज अ सेकेंडरी एस्पेक्ट और सेकेंडरी टिलेज आप बोल सकते हो, वेरी क्लियर। नाउ कमिंग ऑन टू द डिफरेंट सेकेंडरी टिलेज इंप्लीमेंट्स कौन कौन से होते हैं, डिस्क हैरो, तो डिस्क हैरो में आपको किन बातों पे याद रखना है, डिस्क के डायमीटर को बहुत टाइम वो पूछते हैं, प्लस डिस्क हैरो इज फाउंड वेरी सुटेबल फॉर हार्ड ग्राउंड विथ फुल ऑफ स्टॉक्स एंड ग्रासेस, ठीक है, ये आपको याद रखना है, जहां भी बहुत ज्यादा हार्ड सॉइल होगा वहां पे आप डिस्क हैरो यूज करोगे, और जहां पे ग्रासेस की ग्रोथ काफी ज्यादा है उनको कट करने के लिए डिस्क हैरो का इस्तेमाल हम करते हैं। स्पाइक टूथ हैरो, जस्ट स्पेसिफिक, हर इंप्लीमेंट के की पॉइंट को आपको याद रखना है, सारी बातें आप भूल जाओ, कोई जरूरत नहीं याद रखने की, इसीलिए मैंने आपको बोला था कि ओवरऑल फार्म मैकेनाइजेशन के जो नोट्स है वो 3 से 4 पेज में इजीली समाप्त हो सकते हैं, राइट, तो स्पाइक टूथ हैरो किस लिए, क्या पर्पस है, मैंने रेड ऑलरेडी कर दिया, स्प्रिंग टूथ हैरो, दे विल आस्क, यहां से देखो कैसे क्वेश्चन पूछेंगे कि मान लो क्वैक ग्रास है, मान लो बरमूडा ग्रास है, बहुत डीप ग्रोइंग ग्रास होते हैं, तो उनको हटाने के लिए विच टाइप ऑफ इंप्लीमेंट यू यूज, तो ऐसे ऑप्शन दे दिए जाएंगे, तो राइट आंसर इज द स्प्रिंग टूथ हैरो, ठीक है। एक्मी हैरो, मेन पर्पस इज पल्वराइजिंग द सॉइल, पटेला स्मूदनिंग द सॉइल एंड क्रशिंग द वीड्स, ठीक है, इस तरीके से आपको की पॉइंट्स हर एक इंप्लीमेंट के देख लेने हैं। ब्लेड हैरो या फिर गुंतका जो साउथ इंडिया में यूज होता है काफी ज्यादा, क्ले सॉइल्स में हम उसे यूज करते हैं, तो की पॉइंट्स को इसी तरह से जैसे मैंने रेड कर दिया है, इन की पॉइंट्स को हर एक आप इंस्ट्रूमेंट से रिलेट करके याद रखने की कोशिश कीजिएगा। सिमिलरली लेवलर्स, इसमें कुछ ज्यादा कुछ नहीं है, स्कूप का बस आप देख लो, ठीक है, ओके, सो वील मूव ऑन टुवर्ड्स सॉइल स्कूप, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है देखने के लिए, व्हाट आर द इंपॉर्टेंट थिंग्स, केज व्हील इज जनरली यूज्ड इन द राइस फील्ड्स, ठीक है, राइस फील्ड्स में हम केज व्हील्स का इस्तेमाल करते हैं, सेकेंडरी टिलेज इंप्लीमेंट्स में आता है, पडलिंग एज आई टोल्ड यू ये सेकेंडरी, ठीक है, सेकेंडरी टिलेज है, इस डेप्थ को तो ऑलरेडी हमने बहुत बार डिस्कस कर लिया। टाइम कल्टिवेटर इन मीडियम एंड लाइट सॉइल, डक फुट कल्टिवेटर एक आगे हम जाके पढ़ेंगे,
ये ऐसा इम्प्लीमेंट है जिसको आप एज पर द कंडीशन ऑफ द सॉइल प्राइमरी टिलेज में भी यूज कर सकते हो, सेकेंडरी में भी यूज कर सकते हो. व्हाट आई वाज सेइंग यू इनिशियली कि कुछ ऐसे इम्प्लीमेंट्स है हमारे पास जिसको हम प्राइमरी या फिर सेकेंडरी दोनों में यूज कर सकते हैं. तो इसको भी आपको याद रखना है. दे कैन गिव द ऑप्शन विच ऑफ द फॉलोइंग इम्प्लीमेंट्स कैन बी यूज्ड फॉर बोथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी टिलेज. तो इस तरह के क्लासिफिकेशन को भी आप याद रखिएगा. सिमिलरली पावर रिक्वायरमेंट, एज आई टोल्ड यू, पावर रिक्वायरमेंट को आप याद रख सकते हैं. यहाँ से चार्ट बना के ऐसे याद रखोगे, यू विल फॉरगेट. शोवेल टाइप, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे. डिस्क हैरो, अगेन इंपॉर्टेंट इंप्लीमेंट. जैसे डिस्क फ्लो वहां पे इंप्लीमेंट था, डिस्क हैरो इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो डिस्क फ्लो एंड डिस्क हैरो दोनों में कंफ्यूज मत होना. डिस्क हैरो इज योर सेकेंडरी, डिस्क फ्लो इज योर प्राइमरी. ठीक है, तो डिस्क फ्लो में कितना पावर जनरेट चाहिए, इसका कैपेसिटी कितना है, लास्ट ऊपर वाले पॉइंट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. ये दोनों इंपॉर्टेंट है, बस इसको आपको याद रखना है. डक फुट कल्टिवेटर, दिस कल्टिवेटर इज मोस्टली यूज इन हार्ड सॉइल्स. अभी हमने क्या देखा था ऊपर, यहाँ पे देखो, जस्ट वी हैव गॉन थ्रू डक फुट कल्टिवेटर के बारे में था एक पॉइंट. हाँ, इन मीडियम एंड लाइट सॉइल डक फुट कल्टिवेटर्स आर यूज फॉर प्राइमरी टिलेज ऑपरेशन. बट यहाँ पे जब आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे बताया जा रहा है किसके बारे में, इसका पर्पस चेंज हो रहा है. दिस कल्टिवेटर इज मोस्टली यूज इन हार्ड सॉइल फॉर सॉलो प्लोइंग, मीन्स इसको हार्ड सॉइल में प्राइमरी टिलेज के लिए यूज किया जा रहा है. तो दैट्स वाई डक फुट कल्टिवेटर को आप दोनों फॉर्म में यूज कर सकते हो, प्राइमरी एंड सेकेंडरी के लिए. बट बेसिकली इट इज अ सेकेंडरी इम्प्लीमेंट बिकॉज मोस्ट ऑफ द कल्टिवेटर्स जितने भी होते हैं वो सेकेंडरी टिलेज के लिए यूज होते हैं. ठीक है, रोटावेटर में आते हैं. सिंपल, फिर से की पॉइंट्स आपको याद रखना, नाम ही है रोटा. तो रोटावेटर इज अगेन यूज फॉर बोथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी टिलेज ऑपरेशन. गुड सीड बेड प्रिपरेशन, पल्वराइजेशन, रोटावेटर, नाम ही है रोटेशन, तो ये पल्वराइज करेगा सॉइल को. ठीक है, that you need to remember. Again, power source and capacity, बस आपको यहाँ से याद रखना है. Cultipacker, similarly, कुछ इसे है नहीं स्पेसिफिकेशन, बस आपको याद रखना है. यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं आपके हॉर्टिकल्चरल इंप्लीमेंट्स. हॉर्टिकल्चर इंप्लीमेंट में कुछ नहीं है, बस इसके रेट्स को याद रखना है. अगेन पावर सोर्स, ठीक है, फील्ड कैपेसिटी, कितने पिट्स करेगा, वहां पे एरिया कवर कर रहा था. दिस विल क्रिएट पिट्स, एक आवर में इट इज क्रिएटिंग अराउंड 12 पिट्स. तो इस तरीके से आपको चीजों को याद रखनी है. नाउ कमिंग ऑन टू दिस वन, वट आई वॉज टॉकिंग, शोवेल, शू टाइप, फो टाइप एंड डिस्क टाइप. चारों के पर्पज थोड़े थोड़े अलग है, आप देख लेना कि ब्लैक सॉइल में विच टाइप ऑफ ओपनर्स वी आर यूजिंग. पर ओपनर्स शू टाइप, वेन इट इज लूज सॉइल वी आर यूजिंग हो टाइप. तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं. ठीक है, प्लांटर्स में आते हैं. देखो स्पेसिफिक, बस चार्ट बना के प्लांटर्स का एक चार्ट बना लो और एक सीरियल वाइज लिख लो, देन यू विल नॉट मेक मिस्टेक्स इन द एग्जामिनेशन कि किसमें हम कितना यूज कर रहे हैं. पैडी ट्रांसप्लांटर के बारे में आते हैं, रेंज आपको याद रखना है कितना, ये मैनुअल जो है जिसे हम हाथ से चलाते हैं वो कितना कवर कर रहा है, सेल्फ प्रोपेल्ड जो है वो कितना कवर कर रहा है. इनके रेंजेस को आपको यहाँ पे याद रखना है, ज्यादा टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं जाना है. चार्ट बना के जरूर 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 आप प्रिपेयर करो. देखो सारे चीजें एक दो बार आप चार्ट के थ्रू रिवाइज करोगे तो इट विल बिकम इजी, टफ नहीं है बहुत ज्यादा ये. कुछ इम्प्लीमेंट्स पे आते हैं फिर यहाँ पे, दिस स्टार टाइप वीडर एंड पेक टाइप वीडर, दोनों के पर्पस ऑलमोस्ट सेम है, बस यहाँ पे जो पेग्स होते हैं वो स्टार शेप में होते हैं, यहाँ पे पेग शेप में होते हैं. ठीक है, ये आपको याद रखना है, थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों में. दोनों वीडर जो है ड्राई लैंड के लिए ही यूज होते हैं. ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंस है उनके शेप एंड साइज में, बाकी ऑलमोस्ट एवरीथिंग इज सेम. ठीक है, यहाँ पे आपको याद रखना है, इट इज डिजाइन फॉर लोमी सॉइल स्टार टाइप, एंड यहाँ पे शायद लोमी सॉइल नहीं होगा, इट इज यूज फॉर गार्डन लैंड. ठीक है, ये आपको याद रखना है, इट इज यूज फॉर क्ले सॉइल पेग टाइप एंड स्टार टाइप इज यूज फॉर लोमी सॉइल. स्प्रेयर से देखो क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, यहाँ से आते हैं स्प्रेयर के टाइप्स ऑफ स्प्रेयर की, कितने वॉल्यूम का स्प्रेयर, हाई वॉल्यूम है तो 400 लीटर प्लस, लो वॉल्यूम है तो 500 to 400, अल्ट्रा लो है तो लेस देन, यहाँ यही से क्वेश्चन आएंगे तो आएंगे बस आपको. ठीक है, यहाँ से दे विल नॉट आस्क क्वेश्चन. अगर आप स्पेशलिस्ट डिसिप्लिन से हो तो ये रेंजेस आप याद रख सकते हैं, नैपसैक में कितना होता है, रॉक स्प्रेयर में कितना होता है. बट फॉर जनरलिस्ट दे विल आस्क क्वेश्चन फ्रॉम दिस एरिया ऑनली, किसके कितने वॉल्यूम हो तो हम किस टाइप ऑफ स्प्रेयर उसे बोलते हैं. राइट, पोस्ट हार्वेस्ट मशीनरी पे हम आ गए हैं. तो देखो यहाँ से क्वेश्चन कैसे आएंगे, फिर ऑड वन आउट से क्वेश्चन आ सकते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ पोस्ट हार्वेस्ट मशीनरी. वहां पे प्राइमरी सेकेंडरी दे देंगे, एक सीकल दे दिया या फिर एक मोवर दे दिया, तो आपको वहां से सेलेक्ट करना है. बस एक ब्रीफ जो ब्रॉड क्लासिफिकेशन है आपको वो हमेशा दिमाग में होना चाहिए, वहां से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएंगे आपके. हॉर्टिकल्चर इम्प्लीमेंट्स नॉट सो इम्पॉर्टेंट, एक बार देख लेना, यहाँ से क्वेश्चन जनरली नहीं आते हैं हॉर्टिकल्चर इम्प्लीमेंट्स से. ठीक है, लैंड लेवलिंग ऑल्सो नॉट सो इम्पॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आते हैं.
एक पॉइंट जो मैं आपको बताना भूल गया, नोट्स में भी मैंने मेंशन नहीं किया, आई विल गिव यू अ सेपरेट कार्ड फॉर द ड्राफ्ट पावर से भी उन्होंने क्वेश्चन पूछ रखा है प्रीवियस ईयर में, कि डिफरेंट जो फॉर्म इम्प्लीमेंट्स हैं उनको यूज करने में कितने ड्राफ्ट पावर आप यूज करते हैं, आई विल गिव यू अ कार्ड फॉर दिस, कि कौन कौन से इम्प्लीमेंट्स हैं जिसमें बहुत ज्यादा पावर यूज लगता है, कौन कौन से इम्प्लीमेंट जिसमें कम पावर यूज लगता है, दैट आई विल गिव इट थ्रू कार्ड्स, आई फॉरगॉट टू मेंशन इन द नोट्स, आई विल गिव यू सेपरेटली, ठीक है, वहां से देख लेना, क्योंकि ड्राफ्ट पावर से भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे हैव आस्क्ड, ठीक है। चिजल, यहां से भी आईबीपीएस एफओ में काफी टाइम क्वेश्चन पूछे गए हैं कि चिजल से जो डीप ब्लोइंग इंप्लीमेंट्स हैं इनके डेप्थ कितने होते हैं, स्पेशली ये डीप पेनिट्रेशन के लिए यूज होते हैं, तो इस रेंज को आप याद रखिएगा जिसको मैंने ब्लैक कर दिया है, 300 to 400 mm चिजल फ्लो है डेप्थ पेनिट्रेट करते हैं, जो कि नॉर्मल प्लोइंग कंडीशन में नहीं होते हैं, ये आपको यहाँ पे याद रखना है, दैट्स व्हाई मैंने ब्लैक कलर से इसे हाईलाइट किया। ये इस क्लासिफिकेशन से भी जनरली क्वेश्चन आते हैं, इस क्लासिफिकेशन से, कि क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स एज पर डिफिकल्टी लेवल इन ट्रांसप्लांटेशन, तो यहाँ से दे देंगे इजी टू ट्रांसप्लांट प्लांट, आप किसी एक कॉलम को याद रखो, ठीक है, वो देंगे विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ईजी टू ट्रांसप्लांट, तो यहाँ पे सारे ऑप्शन होंगे, एक ऑड वन आउट होगा, तो ये कॉलम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आपको याद रखना है। विंड एनर्जी, यहाँ पे तो इस चैप्टर से ज्यादा कुछ आप लोगों को देखना नहीं है, पहले भी हमने ईएसआई में इसको काफी ज्यादा पीपीपी में डिस्कस कर रखा है, जितने भी विंड एनर्जी से जितने रिसेंट स्टैट्स हैं ऑलरेडी आई हैव कवर्ड ओवर द पीपीपी, तो वहां से इसको कवर कर लेना, इस चैप्टर में इस पार्ट को आप छोड़ देना, जरूरत नहीं है, फिर फॉलोइंग द करेंट ईएसआई, तो यहाँ पे आपको इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। सोलर एनर्जी के बस टारगेट से यहीं से क्वेश्चन आएंगे कि कितना टारगेट है हमारा, नेशनल सोलर मिशन क्या है, उसमें कितने टारगेट्स दिए गए हैं, इंटरनेशनल सोलर अलायंस क्या है, उसके कितने मेंबर्स हैं, तो यहीं से जनरली क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ये टारगेट को थोड़ा सा आप देख लेना इस चार्ट को, दैट इज मोर देन एनफ। इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स जो भी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किए हैं, बड़े बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट्स, उनको थोड़ा सा देख लेना कि कौन से सोलर पावर प्रोजेक्ट्स कहाँ कहाँ पे हैं, वहां से क्वेश्चन आ सकते हैं। कमिंग ऑन टू द बायोमास, बायोमास से भी बस ऊपर वाले चार्ट से ही आपके पास हो जाएगा, बायोमास की रिक्वायरमेंट कितनी है आपकी, यहीं से आप देख लो, यस बायोमास 10 GW, ठीक है, बस यहीं से देख लेना, और हाईएस्ट एंड लोएस्ट कौन कौन से स्टेट होंगे बायोमास के लिए, तो वही होंगे जहां पे मेनली आपको पता है कि बगासे जो सुगर केन वेस्ट होता है उसी से जनरली पावर जनरेट होता है, तो दो ही स्टेट्स है यूपी एंड महाराष्ट्र जहां ये बहुत ज्यादा प्रोडक्शन होते हैं बगासी का, राइट, तो बायोमास का जो एनर्जी होगा वहीं से सबसे ज्यादा आने वाला है, यहाँ पे आप देख लेना, तो सबसे ज्यादा आपको मिलेगा महाराष्ट्र में या फिर यूपी में, तो मैक्सिमम एंड मिनिमम तो याद नहीं रखना, बस मैक्सिमम आप देख लेना किस स्टेट के पास, आई थिंक इट विल कम फॉर महाराष्ट्र का मैक्सिमम। नाउ कमिंग ऑन टू द बायोफ्यूल, तो आपको पता ही है कि जो टारगेट था दैट हैज बीन प्रीपोन्ड, पहले 2030 था एज पर दिस नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स, इसको हमने प्रीपोन्ड कर दिया 2025 पे, बस इतना ही, अगर क्वेश्चन आएंगे और हाई प्रोबेबिलिटी है कि ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है, 5% का जो टारगेट है वो प्रीपोन किया गया है 2025 के लिए, जो कि पहले 2030 था, ये क्वेश्चन आई थिंक दिस ईयर दे विल डेफिनेटली आस्क दिस क्वेश्चन, 1 marker पे आपको मिलेगा ये क्वेश्चन, और कुछ ज्यादा नहीं देखना इसके बारे में। नाउ कमिंग ऑन टू स्टोरेज पे आते हैं, जब हमने देखा था सिलेबस में उन्होंने दिया हुआ है, हमने देख लिया सोर्सेज ऑफ पावर, देख लिया डिफरेंट टाइप्स ऑफ पावर इंप्लीमेंट्स, देख लिया कहाँ कौन से यूज होते हैं वो देख लिया, ठीक है, अब लास्टली आता है स्टोरेज के बारे में, स्टोर आप कैसे करोगे, तो कुछ शांता कमेटी के रिकमेंडेशन से कभी कभी क्वेश्चन आए हुए हैं डिफरेंट एग्जामिनेशन में, तो आप देख लेना कि फूड सिक्योरिटी एक्ट इंप्लीमेंट करने के लिए क्या कमेटी ने रिकमेंड किया है, ठीक है, स्ट्रेटेजिक रिजर्व रखने के लिए कमेटी ने क्या रिकमेंड किया है, एंड फॉरेक्स करेंसी रिजर्व के टर्म पे भी आपको याद कुछ बफर रखना पड़ता है, तो आपको कितना कितना रखना है इंपोर्ट करने के लिए, ये आपको याद रखना है, तो प्रेजेंट सिचुएशन नॉट सो इम्पोर्टेंट, टाइप्स ऑफ स्टोरेज बस यहाँ पे आपको क्या देखना है कि ट्रेडिशनल स्टोरेज में कौन कौन से आते हैं, इंप्रूव्ड स्टोरेज में कौन कौन से आते हैं, मॉडर्न स्टोरेज में कौन कौन से आते हैं, और उनके स्टोरेज लिमिट्स, व्हाट आर देयर स्टोरेज लिमिट्स, उनके स्टोरेज लिमिट्स क्या क्या है, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, बस क्लासिफिकेशन देख लेना, जैसे ट्रेडिशनल में ये सारे स्ट्रक्चर आते हैं, दे विल गिव डिफरेंट फॉर्म्स, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए ट्रेडिशनल स्टोरेज स्ट्रक्चर, 4 ये रहेंगे प्लस 1 दे विल ऐड 1 फ्रॉम मॉडर्न, ठीक है, वो देख लेना, उनके कैपेसिटी को देख लेना, जैसे ट्रेडिशनल 1 to 50 ही इनका स्टोरेज कैपेसिटी होता है, इंप्रूव्ड में 1.5 to 150 टन इनके स्टोरेज कैपेसिटी है, पूसा बिन ब्रिक सीमेंट बंकर स्टोरेज कैप स्टोरेज जो कि एफसीआई सबसे ज्यादा यूज करती है, राइट, कैप स्टोरेज, ये जो है आपको किसमें आ जाएंगे, ये इंप्रूव में आ जाएंगे। जब हम मॉडर्न स्टोरेज स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो सिलोज, जितने भी सिलोज वाले होते हैं, बीन्स वाले होते हैं, दैट कम्स अराउंड योर मॉडर्न स्टोरेज, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नाउ कमिंग ऑन टू ये टावर सिलोज,
हॉरिजॉन्टल सिलोज या जनरलिस्ट के लिए नॉट इम्पॉर्टेंट, छोड़ देना इसको, इम्पॉर्टेंट नहीं है, बस क्लासिफिकेशन आपको याद रखना है। ये इम्पॉर्टेंट है बिकॉज ये सिलेबस में भी मेंशन किया हुआ कहीं ना कहीं डायरेक्टली, आई हैव सीन दिस। मॉडिफाइड स्टोरेज और कंट्रोल्ड एटमोस्फेयर पैकेजिंग क्या होता है? तो मॉडिफाइड वो होता है जिसमें आपने एक बार मॉडिफिकेशन कर दी, अगले बार आप नहीं कर सकते हो, बट हेयर कंट्रोल्ड यूर कैन कंट्रोल दी कंपोजिशन ऑफ गैसेस एवरी टाइम। जब भी नाइट्रोजन घट जाए आप बढ़ा सकते हो, जब भी CO2 घट जाए आप बढ़ा सकते हो, तो द कंट्रोल इज इन योर हैंड, द रिमोट इज इन योर हैंड, दैट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन CAP एंड MAS सिस्टम। ये इंपॉर्टेंट सिस्टम है। अभी प्रेजेंट जनरेशन में आप देखोगे तो स्टोरेज में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है CAP का, ठीक है, तो इसको आपको थोड़ा सा याद रखना है। नाउ कमिंग ऑन टू जहां आपको फोकस करना है, जीरो एनर्जी कूल चैम्बर, बहुत इजी है, देख लेना। रेन वाटर हार्वेस्टिंग एज आई वाज टेलिंग यू, आपको बस ये याद रखना है, ये डिफरेंट पैरामीटर जो PIB से मैंने लिया है, PIB दे हैव कवर्ड कि कौन कौन से एरियाज होंगे इंडिविजुअल एरियाज, तो आपको रेन वाटर हार्वेस्टिंग करना है। जैसे इंडिविजुअल एरिया मान लो आपके पास 100 स्क्वायर मीटर है, तो यू हैव टू गो फॉर रूफ टॉप एरिया, ठीक है, वहां पे हार्वेस्टिंग करना है। तो ये सारे आप पैरामीटर्स के ऊपर देख लेना कि कितने कितने स्क्वायर मीटर का बिल्डिंग होगा, तो आपको कितने कितने रेन वाटर हार्वेस्टिंग के स्ट्रक्चर्स आपको क्रिएट करने हैं। तो ये एज पर द पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट है और ये रिसेंट है, तो इसको आप थोड़ा सा देख लेना, ये PIB से लिया हुआ डेटा है। फार्म पॉन्ड्स यहाँ पे साइज देख लेना है, ठीक है, कि जब भी फार्म पॉन्ड का साइज 2000 स्क्वायर मीटर होगा तो वहां वाटर डेप्थ कितना होगा, जब भी 2000 से 10000 होगा तो वहां कितना होगा, 10000 से 20000 होगा तो वहां डेप्थ कितना होगा वाटर का, ये बस आपको फार्म पॉइंट में देख लेना। और भी कोई भी टेक्निकल पॉइंट नहीं है रिलेटेड टू फार्म पॉइंट्स, व्हाट यू नीड टू रिमेम्बर। एग्रो प्रोसेसिंग की बात करते हैं तो नीति आयोग का कुछ मैंने डेटा दे दिया है, ये आप यूज कर सकते हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर में, तो इसको थोड़ा सा देख लेना। नाउ कमिंग ऑन टू दी प्रोसेसिंग की जब हम बात करते हैं तो ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री कृषि संपदा योजना। तो इसके सारे कॉम्पोनेंट्स ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, ESI वाले जितने टेस्ट हो रहे हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं रिलेटेड टू PM संपदा योजना, उसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, ठीक है, तो आप उसको यहाँ से देख लेना। मेगा फूड पार्क स्कीम, पहला मेगा फूड पार्क कहाँ बना, ठीक है, आपको पता है कि 2 मार्क के क्वेश्चन में वो रिलेट करते हैं, तो मेगा फूड पार्क सबसे पहला किस स्टेट में बना, ये सारी चीजें आप थोड़ा सा कोरिलेट करके देख लेना, राइट। नाउ कमिंग ऑन टू दिस स्पोक एंड हब मॉडल इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसको थोड़ा सा आप देख लेना। सेम वो अमूल वाला मॉडल है जिसमें अमूल में हम प्रोक्योरमेंट करते हैं, डिफरेंट विलेजेस से लेते हैं, प्रोसेसर के पास जाता है, वो सारा प्रोसेसिंग होके एक जगह कंबाइल होता है, सेम मॉडल वी आर यूजिंग फॉर दी प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ऑल्सो, ठीक है, सारा चीज एक जगह समअप हो रहा है, तो ये आपको थोड़ा सा देखना है यहाँ पे। ऑपरेशन ग्रीम्स, इसका रिलेवेंस अभी थोड़ा कम हो चुका है, नॉट सो इम्पॉर्टेंट ऑपरेशन ग्रीम्स, ठीक है, ये कोविड के समय दिस स्कीम वॉज इम्पॉर्टेंट, अभी थोड़ा इसका रिलेवेंस कम है। नाउ कमिंग ऑन टू दिस शॉर्ट टर्म, या इसको थोड़ा सा आप देख लेना कि शॉर्ट टर्म प्राइस स्टेबिलाइजेशन मेजर्स कौन कौन से होते हैं, लॉन्ग टर्म स्टेबिलाइजेशन मेजर्स कौन कौन से होते हैं। ग्राम समृद्धि योजना वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्ट क्वेश्चन दे कैन आस्क विच ऑफ द फॉलोइंग स्कीम इज रिलेटेड टू फूड प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग इन द विलेज लेवल, ठीक है, तो अनऑर्गेनाइज्ड फूड प्रोसेसिंग सेक्टर्स को हम, ठीक है, एक जगह क्लब कर रहे हैं इस स्कीम के थ्रू। ग्राम समृद्धि योजना इज इंपॉर्टेंट फॉर दिस प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। एग्री एक्सपोर्ट, इसमें एक ही डेटा आपको इंपॉर्टेंट रखना है कि 30 बिलियन से हमें 60 बिलियन जाना है बाई ईयर 2022, और बाकी कुछ याद नहीं रखना है इसमें। स्ट्रेटेजिक एंड ऑपरेशनल मेजर्स क्या क्या है एग्री एक्सपोर्ट में, ये आप थोड़ा सा देख लेना, ओवरऑल व्यू ले लेना दोनों को, व्हाट आर द इंपॉर्टेंट थिंग्स। नाउ कमिंग ऑन टू दिस PMFME, तो आई हैव गिवन यू अ ब्यूटीफुल कार्ड इन द ग्रुप, उस कार्ड को अगर आप पढ़ लेते हो तो हर एक पॉइंट उसमें डिस्कस कर लिए गए हैं, उससे ज्यादा क्वेश्चन दे विल नॉट आस्क। तो PMFME से आप यहाँ से पढ़ो, या फिर दैट कार्ड, येलो कार्ड आई हैव गिवन द ग्रुप, उससे आप पढ़ के कवर कर सकते हो इस स्कीम को, ठीक है, इससे क्वेश्चन आना ही आना है इस साल, ठीक है, इस स्कीम को थोड़ा अच्छे से आप देख लेना। ड्राफ्ट नेशनल फूड प्रोसेसिंग पॉलिसी 2019, ड्राफ्ट पॉलिसी से भी बहुत से टाइम क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रॉम दिस ड्राफ्ट पॉलिसी इज दिस पॉइंट, टू इंक्रीज द इन्वेस्टमेंट इन सेक्टर बाय 6-folds, कब तक करना है, बाई 2035, बस ये आपको याद रखना है, बाकी सारे पॉइंट्स बोल बच्चन है जो डिस्क्रिप्टिव में यूज होंगे, MCQs में दे विल नॉट यूज दिस क्वेश्चन फॉर फॉर्मिंग द क्वेश्चन। नाउ इंपॉर्टेंट हेल्पिंग इंस्टीट्यूट्स, ये इंस्टीट्यूट बहुत ज्यादा भी चर्चा में है और नाम में है, IIFPT जो कि तमिलनाडु में है, NIFTEM इज इन हरियाणा एंड CPET इज इन लुधियाना पंजाब, तीनों इंस्टीट्यूट के नाम आपको याद रखने एंड देयर लोकेशन। लास्टली स्कीम वाला कंपोनेंट हमें देखना है कि स्कीम में क्या इंपॉर्टेंट है, एक ही स्कीम है जो कि इंपॉर्टेंट है, दैट इज SMAM, इसमें NABARD भी काफी ज्यादा सपोर्ट कर रही है इस स्कीम के लिए,
फंडिंग के तौर पे, तो SMAM को थोड़ा ध्यान से आप देख लेना। इसके कंपोनेंट्स को मैंने अच्छे तरीके से यहाँ दे दिया है कि कंपोनेंट वन में क्या कवर हो रहा है। कंपोनेंट वन कवर्स योर डेमोन्स्ट्रेशन ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग, ठीक है। तो इसमें कितने कितने असिस्टेंस दे रहे हैं इसको थोड़ा सा क्लियरली आप देख लेना, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेशन ट्रेनिंग फिर से आ गया, बट किसके लिए, पोस्ट हार्वेस्ट के लिए आ गया, तो इस पे आप कितना असिस्टेंस दे रहे हो ये आपको थोड़ा सा देखना है। फाइनेंशियल असिस्टेंस और प्रोक्योरमेंट ऑफ एग्रीकल्चर मशीनरी, इसमें बस एक ही पॉइंट है, 40% तक आप यहाँ पे असिस्टेंस दोगे। एस्टैब्लिशमेंट ऑफ फार्म मशीनरी बैंक्स, कस्टम हायरिंग सेंटर्स, इसमें कितना आप असिस्टेंस दे रहे हो बहुत इंपॉर्टेंट है। CHC एज यू नो इज वेरी मच इज अ न्यूज, CHC कस्टम हायरिंग सेंटर्स के बारे में काफी हमें सुनने को आ रहा है। तो विच स्टेट हैज द मैक्सिमम नंबर ऑफ CHC राइट नाउ, विच स्टेट हैज मैक्सिमम नंबर ऑफ CHC? दीपक हैज गिवन अबाउट मेगा फोटो, ओडिशा पंजाब। सी देखो, जब आप नाबार्ड के फार्म मेकेनाइजेशन वाले रिपोर्ट को पढ़ोगे तो उसमें ओडिशा इज द राइट आंसर फॉर 2018, टिल 2018 द आंसर वाज ओडिशा। बट अगर आप इसी मास्टर नोट्स के फर्स्ट पेज पे जाओगे जहां हमने इकोनॉमिक सर्वे 2020 की बात की है, वहां पे दे हैव गिवन द डेटा फॉर पंजाब, दे हैव रेज्ड टू 9000 नंबर ऑफ CHAs जो कि हाईएस्ट है। ओडिशा में शायद इससे कम है, 8000 या समथिंग है। तो नाउ इट इज पंजाब, बट इफ दे आस्क विद डेट टिल ईयर 2018 तो ओडिशा मार्क करना, अगर रिसेंट पूछे तो इट विल यू कैन गो फॉर पंजाब। पंजाब में 9000 हो गया एज पर इकोनॉमिक सर्वे 2020, जो फर्स्ट पेज में यू विल गेट दैट इन्फॉर्मेशन, ठीक है। नाउ कमिंग ऑन टू दिस, इसको थोड़ा सा आप देख लेना, ठीक है। कंपोनेंट 4 कंपोनेंट 5 बोथ आर इंपॉर्टेंट बिकॉज बोथ आर रिलेटेड टू उबराइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर और वी कैन से कस्टम हायरिंग सेंटर से रिलेटेड है। इसलिए कंपोनेंट 6 किस से रिलेटेड है, इट इज प्रमोशन ऑफ फार्म मेकेनाइजेशन इन विलेजेस। इसमें आपको कितना असिस्टेंस मिलेगा थोड़ा सा पॉज करके आप देख लेना, ठीक है। एंड लास्टली इज फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर प्रमोशन ऑफ मेकेनाइज्ड ऑपरेशन, इसमें थोड़ा सा आप देख लेना कि कितने कितने हैं, थोड़ा पॉज करके आप कर सकते हैं, ये देख लेना। एक क्वेश्चन व्हाट आई वांटेड टू आस्क यू पीपल, इफ यू कैन गिव द आंसर हु हैज रेड इट, आई हैव रिटन डाउन दैट क्वेश्चन, आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, दैट विच ऑफ द फॉलोइंग इम्प्लीमेंट गिव्स अ मिरर फिनिश एंड देयर इज नो फॉर्मेशन ऑफ डेड फरोस, का फॉर्मेशन नहीं होता, कोई एग्रीकल्चर स्टूडेंट यहाँ पे हो, एंड इट गिव्स अ मिरर फिनिश, कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, एमबी फ्लो है या फिर टू बॉटम एमबी फ्लो है, डिस्क फ्लो है या डिस्क हैरो है, क्या होगा आंसर। The specific points for this is mirror finish, मतलब बहुत ही अच्छा finishing देता है for seed bed preparation. And the second point is your no dead furrows are left, कोई भी dead furrow ये left leave behind नहीं करता। Which implement is that? Paras is saying MB flow. Options मैं दे रहा हूँ, MB flow, double MB flow, disc harrow या disc flow, ठीक है। तो एज पर ये टू बॉटम एमबी फ्लो इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, टू बॉटम एमबी फ्लो, मिरर फिनिश स्पेसिफिक पॉइंट है एंड इट लिव्स नो डेड फरो, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दोनों है, आप याद रखिएगा। दे कैन आस्क दिस क्वेश्चन, इट इज रिलेटेड टू टू बॉटम एमबी फ्लो से रिलेटेड है ये, ठीक है। एंड वन मोर थिंग, ट्रैशी हार्ड स्टोनी सॉइल में हम हमेशा डिस्क फ्लो यूज करेंगे, हार्ड एंड स्टोनी सॉइल, आपको कहीं भी वर्ड दिख जाए हार्ड प्लस स्टोनी तो यू गो फॉर डिस्क फ्लो, यू गो फॉर डिस्क फ्लो, हार्ड एंड स्टोनी होगा तो। डेड फरो आई हैव एक्सप्लेन्ड वे हो, मैं इसलिए बोल रहा हूँ, जो मेरे टिलेज वाले मास्टर नोट्स हैं उसको आप देखो, इसको डाउनलोड करो, उसमें क्लियरली आई हैव एक्सप्लेन्ड, जब मैं टिलेज वाला चैप्टर लूंगा तो मैं सारे उसमें कवर कर दूंगा। तो जिन्होंने भी अभी तक डाउनलोड नहीं किया टिलेज मास्टर नोट, जो सप्लीमेंट्री नोट्स हैं, प्लीज डाउनलोड एंड गो थ्रू दैट, बिकॉज टिलेज से एवरी ईयर दे आर आस्किंग क्वेश्चन। नेक्स्ट ट्रैशी सॉइल प्राइमरी टिलेज, ये टू बॉटम एमबी फ्लो में यूज होते हैं, ठीक है। तो दीज आर द बेसिक एरियाज, देखो मैंने डिस्कस किया है जहां जहां से क्वेश्चन आस्क होते हैं, मैंने वो सारे पॉइंट्स आप लोगों को हाईलाइट किया है, तो इन पे आप फोकस कीजिए। इससे ज्यादा क्वेश्चंस दे विल नॉट आस्क फ्रॉम दिस फार्म मेकेनाइजेशन, और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं रिलेटेड टू नाबार्ड से है, नाबार्ड स्पेसिफिक, दैट आई विल गिव यू इन द फॉर्म ऑफ MCQs, मैं ग्रुप में डाल दूंगा, सॉल्व इट, तो ये एरियाज आपके कवर हो जाएंगे। बस ये रिक्वेस्ट है आप लोगों, चार्ट बना के आप प्रिपेयर करो फॉर्म मेकेनाइजेशन चैप्टर, इट विल बी वेरी इजी फॉर यू, राइट। तो आई डोंट थिंक नाउ दिस फॉर्म मेकेनाइजेशन चैप्टर विल बी प्रॉब्लम फॉर यू पीपल, यू कैन कवर इट वेरी इजीली विद द पॉइंट्स आई हैव हाइलाइटेड टुडे, ठीक है। इसको ध्यान में रखते हुए आप इस चैप्टर की पढ़ाई कीजिए, यू विल नॉट फेस एनी डिफिकल्टी इन दिस चैप्टर, राइट।
सचिन फॉर डिस्क्रिप्टिव आई विल प्लान एंड आई विल लेट यू नो, हो सकता है रात को मैं लूँ एक डिस्क्रिप्टिव सेशन में भी, ठीक है। एनुअल पीएलएफएस एनुअल कवर कीजिए, क्वार्टरली मत कवर कीजिए, राइट। सेशन थ्री इज लेफ्ट बिहाइंड आई थिंक, चलो मैं ट्राई करूंगा करने का सेशन थ्री, ठीक है करण। चलो देन विद योर परमिशन आई विल एंड द सेशन, जल्दी जल्दी मैं डेली आई विल ट्राई टू कवर 111 मास्टर नोट्स डेली में करा के एआरडी वाले सेक्शंस को कवर अप कर दूंगा, ठीक है। चलो चलो देन, गुड इवनिंग, बाय एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल ऑफ यू। आई शुड हैव टोल्ड इन द बिगिनिंग ओनली, लास्टली आई एम टेलिंग हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। चलो ओके बाय।